Hello friends, welcome back to Mechanical Wing. Today I am going to start with a new lathe machine operation, that is forming operation. तो चलिए स्टार्ट करते हैं फॉर्मिंग ऑपरेशन. What is forming operation? The forming is an operation that produced convex, concave and any irregular profile on the workpiece. फॉर्मिंग प्रोसेस में क्या होता है कि हमें कोई भी कनकेव सरफेस बनाना हो या फिर कोई कन्वेक्स सरफेस बनाना हो या फिर कोई अदर सरफेस बनाना हो, तो उसके लिए हम लोग फॉर्मिंग प्रोसेस का यूज़ करते हैं. हम किसी भी वर्कपीस पे जैसा भी शेप बनाना चाहते हैं, हमें उस टाइप का फॉर्म टूल का रिक्वायरमेंट होता है. जैसे हमको कॉन्वेक्स बनाना हो तो कॉन्वेक्स फॉर्म टूल का यूज़ करेंगे, कनकेव बनाना हो तो कनकेव फॉर्म टूल का यूज़ करेंगे, या फिर हमें किसी भी टाइप का शेप चाहिए तो उस टाइप का हम टूल बनाएंगे सबसे पहले. ओके, तो देखते हैं कि ये लेथ मशीन के ऊपर कैसे वर्क करता है. फॉर्मिंग ऑपरेशन में भी हमारे पास चक होता है. ये चक स्पिंडल से कनेक्ट होता है और स्पिंडल कनेक्ट होता है मोटर से. ओके, और ये चक रोटेट करता है और चक के अंदर लगा होता है वर्कपीस. इस चक का काम होता है वर्कपीस को होल्ड करना. ओके, ये हमारा वर्कपीस है और वर्कपीस के राइट हैंड साइड में लगा होता है टेल स्टॉक और टेल स्टॉक से कनेक्ट होता है ये डेड सेंटर. डेड सेंटर क्या होता है? तो डेड सेंटर यहाँ पे कोई मोशन नहीं होता, ये बस वर्कपीस को सपोर्ट करने का काम करता है. ये हमारा है वर्कपीस का एक्सिस. ओके, और ये हमारा फॉर्म टूल है. यदि हमें कनकेव सरफेस बनाना हो तो हम लोग कनकेव टूल का यूज़ करेंगे. यदि कॉन्वेक्स सरफेस बनाना हो तो हम लोग कन्वेक्स टूल का यूज़ करेंगे, या फिर हमें वर्कपीस पे जैसा भी शेप बनाना हो उस टाइप का हम टूल यूज़ करेंगे. ओके, तो जब हम पावर सप्लाई करेंगे तो ये स्पिंडल घूमना स्टार्ट हो जाएगा, स्पिंडल रोटेट करेगा और स्पिंडल से कनेक्ट है चक, सो चक भी रोटेट करेगा और चक से कनेक्ट है वर्कपीस, सो वर्कपीस भी रोटेट करना स्टार्ट कर देगा अबाउट इट्स एक्सिस. वर्कपीस के जिस पोर्शन पे हमें इस टाइप का शेप चाहिए वहाँ पे सबसे पहले हम फॉर्म टूल को फिट करेंगे और उसके बाद हम इस टूल में ऊपर की तरफ फीड देना स्टार्ट करेंगे और जैसे ये टूल वर्कपीस के सरफेस को टच करेगा वहाँ से मटेरियल रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा और जितना डायमीटर तक मटेरियल रिमूव करना है आप कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट. ओके, तो ये है हमारा ओवरऑल फॉर्मिंग ऑपरेशन. यहाँ पे देखिए ये हमारा फॉर्मिंग प्रोडक्ट है, ये हमारा वर्कपीस है और ये है टूल. तो इस टाइप का हमें शेप चाहिए तो इसके अकॉर्डिंग हमने टूल भी ऐसा यूज़ किया है. तो वर्कपीस पे आप जैसा शेप चाहते हैं उस टाइप का टूल आपको यूज़ करना होगा इन द केस ऑफ फॉर्मिंग ऑपरेशन. ओके, यदि आप लोग ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि ऑल न्यू अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुँचे. उम्मीद करते हैं कि हमारा लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा. आप लोग अपना स्टडी कीजिए, अपना नोट्स प्रिपेयर कीजिए और यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं. थैंक यू सो मच.